बॉडी सिग्नल्स देती हैं, हम इग्नोर कर देते हैं। खांसी 2 वीक से ज्यादा, ब्रेस्ट में लम्प, डेली ब्लोटिंग, माउथ अल्सर हील नहीं हो रहा। ये हो सकते हैं वार्निंग साइंस ऑफ लंग कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर, ओवेरियन कैंसर, हेड एंड नेक कैंसर। अक्सर सिम्टम्स माइल्ड होते हैं, इसलिए लोग डिले कर देते हैं। अर्ली डायग्नोसिस इक्वल्स बेटर ट्रीटमेंट, डिले इक्वल्स हायर रिस्क। सिम्टम्स इग्नोर मत कीजिए। बुक योर कंसल्टेशन टुडे। अर्ली चेक सेव्स लाइव्स।